गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। जब हम योग की बात करते हैं, योग में सबसे पहले जो है हमारे षटकर्म्स, और षटकर्म में सबसे पहले आता है नेति। नेति आपको पता ही है, कई तरह की होती है। सूत्र नेति, जल नेति, घृत नेति। आजकल सूत्र नेति के नाम पर रबड़ नेति का प्रचलन ज़्यादा है, और सूत्र नेति से अक्सर सभी थोड़ा सा अवॉइड करते हैं उसे, क्योंकि उन्हें लगता है कि सूत की जो बनी हुई है वो थोड़ी सी हार्ड होती है, थोड़ा करने में मुश्किल होती है। तो आज मैं आपको सूत्र नेति के बारे में बताने वाली हूँ। एक्चुअल में ऐसा कुछ भी नहीं है कि बहुत हार्ड होती है। जैसे आप रबड़ नेति करते हैं वैसे ही सूत्र नेति होती है। हाँ, मार्केट में दो तरह की सूत्र नेति अवेलेबल है। एक ये जिसके आगे के भाग के ऊपर वैक्स लगा हुआ है, इसको भी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसको अच्छे से रोल किया गया है, और इसका जो पीछे का हिस्सा है ये खुला हुआ होता है, खुले हुए धागे होते हैं। एक तो सूत्र नेति ये है जो मार्केट में अवेलेबल होती है। दूसरी सूत्र नेति ये है, इसमें पूरी तरह से इसको बटा हुआ है, अच्छे से इसको रोल किया हुआ है। ये पूरी आप देखेंगे एक सिरे से लेके दूसरे सिरे तक ये पूरी बटी हुई है, और इसके ऊपर कोई वैक्स भी नहीं लगा हुआ। तो ये जो सूत्र नेति है ये वाली थोड़ी सी बिगिनर्स के लिए टफ है। इसको अक्सर रबड़ नेति के पीछे लगा करके शुरू में अभ्यास करवाया जाता है। लेकिन जो दूसरी हमारी नेति है जिसकी मैं बात कर रही हूँ, ये भी सूत्र नेति है। इसके आगे क्योंकि वैक्स लगाया हुआ है तो इसलिए यह जो है थोड़ी सी सॉफ्ट होती है कंपैरेटिव टू पहले वाली जो मैंने आपको दिखाई है, उसके कंपैरिजन में ये थोड़ी सी सॉफ्ट है करने के लिए। इसको आप चाहे डायरेक्ट भी शुरू कर सकते हैं, ये इतनी हार्ड नहीं होती। हाँ, ऑब्वियस है, अगर आपके भीतर जाएगी, स्किन सॉफ्ट होती है तो थोड़ा रगड़ तो लगेगा, लेकिन इतना भी नहीं कि आप इसको कर ही ना पाए या किसी और चीज़ का सहारा लेना पड़े। तो आज हम सूत्र नेति करके दिखाती हूँ मैं आपको। इसको हमने पहले गर्म पानी से वॉश किया है थोड़ा सा, फिर भी हम थोड़ा और इसके ऊपर पानी डाल लेते हैं। हमने कुछ नहीं करना, हल्का सा इसको फोल्ड किया, और ये बाहर। इसे थोड़ा वॉश करेंगे और फिर इसको हम दूसरी तरफ से डालेंगे। नाक को अच्छे से साफ करें। धन्यवाद।